الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من احيا سنتي فقد احبني ومن احبني كان معي في الجنه او كما قال عليه الصلاه والسلام میرے بھائیو محترم بزرگ اور دوستو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مدینہ المنورہ میں خواب دیکھنا کہ آپ اور آپ کے صحابہ عمرہ کر رہے ہیں اور اس خواب کی بنا پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا صحابہ کی جماعت کے ساتھ عمرے کے ارادے سے نکلنا حدیبیہ مقام کے اوپر آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا پہنچنا اور قریش مکہ کا آپ کو وہاں روک دینا وہاں سے آگے نہیں بڑھنے دینا اس سے متعلق بات چل رہی ہے اس موقع کو عمرۃ الحدیبیہ بھی کہا جاتا ہے صلح حدیبیہ دونوں نام کہے جاتے ہیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب حدیبیہ مقام کے اندر موجود ہیں تو یہاں سے آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے بطور قاصد حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو مکہ روانہ فرمایا تاکہ مکہ والوں سے بات کریں مکہ والوں نے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو روک لیا جس کی خبر یہ مشہور ہوئی کہ آپ کو شہید کر دیا گیا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی بنا پر ایک درخت کے نیچے صحابہ کرام سے موت کے اوپر بیعت لی جس کو بیعت الرضوان کہا جاتا ہے قرآن کریم میں بھی اللہ رب العزت نے جس کا ذکر فرمایا لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرۃ بات کا سلسلہ چل رہا تھا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عثمان کو بھیجا انہوں نے روک لیا آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کے کچھ لوگ روک لیے تو حضرت عثمان کو انہوں نے چھوڑا تو آپ نے ادھر سے ان کے لوگوں کو چھوڑ دیا قریش مکہ کی طرف سے ایک انتہائی سمجھدار سمجھے جانے والے شخص جن کا نام عروہ بن مسعود ثقفی تھا تو انہوں نے قریش مکہ سے کہا کہ میں تمہارا بڑا ہوں تمہارے باپ اور والد کی جگہ پر ہوں کیا ایسا ممکن ہے کہ میں کوئی بات کہوں اور تم اس کا انکار کر دو قریش نے کہا کہ ایسا بالکل ممکن نہیں ہے تو عروہ بن مسعود نے کہا میں جا کر ان سے بات کرنا چاہتا ہوں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ کے اندر ہی آئے اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے بات کرنا چاہیے آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ان سے گفتگو فرمائی آپ نے فرمایا کہ ہمارا ارادہ صرف عمرے کا ہے ہم جنگ نہیں چاہتے ہیں دوسری بات آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمائی اگر قریش مکہ صلح کرنا چاہتے ہیں تو ہم اس کے اوپر بھی راضی ہیں اور عروہ بن مسعود نے کہا کہ اگر تم جنگ کے ذریعے اپنی قوم پر غالب آ گئے قریش مکہ پر تو آپ مجھے بتائیں کون ایسا شخص ہے جو اپنی قوم کو برباد کرتا ہو دوسری بات یہ کہی عروہ بن مسعود نے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے اگر تم مغلوب ہو گئے شکست کھا گئے اور قریش مکہ آپ پر غالب آ گئے تو یہ جو آپ کے ارد گرد لوگ دکھ رہے ہیں یہ آپ کو چھوڑ کر بھاگ جائیں گے صحابہ کے لیے کہا کہ آپ کو چھوڑ دیں گے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے تھے تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کہنے لگے کہ عروہ کیا تجھے ایسا لگتا ہے کہ ہم محمد الرسول اللہ کو چھوڑ کر چلے جائیں گے کیا ایسا ممکن ہے کسی عجیب بات کرتا ہے
उन्होंने कहा ये कौन है? कहा ये अबू बकर हैं। कहा कि इनका मेरे ऊपर एहसान है बड़ा, अगर वो एहसान नहीं होता तो मैं इसका जवाब देता। और ये बात कभी भी मुमकिन थी नहीं, हो ही नहीं सकता था ऐसा, कभी हुआ ही नहीं ऐसा कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सहाबा छोड़कर चले जाए, क्योंकि सहाबा इकराम हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए तो अपनी जान के नजराने पेश कर देते थे। एक नहीं मुतअद्दद मरतबा हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में ऐसे मामलात पेश आए कि सहाबा ने अपनी जान के नजराने पेश किए। और ये तो बड़ी बईद बात है, बहुत दूर की बात है छोड़ कर चले जाना। तो उरवा बिन मसूद ने कहा था अल्लाह के नबी के लिए कि छोड़ कर चले जाएंगे। सहाबा का तो ये मिजाज था और सहाबा की तो ये बात थी और ये मोहब्बत थी और ये अकीदत थी आप अलैहिस्सलाम से कि मक्का के अंदर लोग हज़रत खुबैब रज़ी अल्लाह अन्हु को फांसी के फंदे पर लटका रहे थे और उस वक्त मजमे में एक आदमी ने कहा था तुम्हें छोड़ दिया जाए और तुम्हारी जगह मोहम्मद रसूलुल्लाह को इस जगह पर लाया जाए, क्या तुम्हें ये गवारा है? तो हज़रत खुबैब रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा था हुज़ूर जिस जगह पर मौजूद हैं वहाँ होते हुए हुज़ूर के एक कांटा छुपे और उसके बदले में मुझे छोड़ दिया जाए तो मुझे तो ये भी गवारा नहीं है। मोहब्बत थी सहाबा की। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहद के मौके पर कहा था मैं यश्री लना नफ्सहु, कौन अपनी जान को मेरी जान के बदले के अंदर फरोख करेगा, कौन जान के नजराने पेश करेगा। सीरत की किताब उठा के देखे पांच सहाबा या के बाद दीगर हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने आते थे आपको तीर और तलवार से बचाने के लिए और अपने जिस्म के ऊपर उस चीज़ को सहा करते थे। काब बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हु ने हुज़ूर से कहा था मेरा जो लिबास है वो आप पहन लें, आपका लिबास मुझे दुश्मन सोचेंगे, आपके लिबास में मैं हूँ और आपको नहीं पहचान पाएंगे अगर आप मेरा लिबास पहन लेंगे। और लिबास की तब्दीली की वजह से 11 तलवार के निशान काब बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हु के जिस्म पर थे। सहाबा का तो ये जज्बा था, ये अकीदत थी, खुदा की कसम ये मुमकिन नहीं था। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए सहाबा इकराम जान के नजराने पेश करते थे, अकीदत थी, मोहब्बत थी। ज़ियाद बिन सकन रज़ी अल्लाहु अन्हु जब अल्लाह के नबी ने कहा कौन अपनी जान को मेरे लिए लगाएगा तो सामने आ गए और तीर और तलवार के घाव को और उनके निशानात को और उनके ज़ख्मों को सह रहे और हत्ता कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदम मुबारक के ऊपर आपकी जान गई। शिमास बिन शिमास रज़ी अल्लाहु अन्हु हुजूर ने फरमाया कौन जान को लगाएगा, जान का नजराना पेश किया। आपने फरमाया शिमास तुझे क्या कहूँ, मैं ये कहता हूँ कि तू हुजूर के लिए अपने रसूल के लिए तू एक ढाल है। हज़रत साद रज़ी अल्लाह अन्हु के लिए अल्लाह के नबी ने फरमाया साद मेरे माँ बाप तेरे ऊपर कुर्बान हो, तीर चला इन दुश्मनों के ऊपर अहद के मौके पर। सहाबा का तो ये मामल था, सहाबा का ये अमल था। और उरवा बिन मसूद ने कहा ये छोड़कर चले जाएंगे, अबू बकर ने कहा कैसी बात, क्या हम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को छोड़कर जा सकते हैं? ऐसा नहीं हो सकता कभी भी। तो उरवा बिन मसूद जब बात करते बाद में ईमान लेकर आए, इस वक्त ईमान नहीं लाए थे, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बार बार दाढ़ी में हाथ लगाते, इस तरह बात करते तो ऐसे हाथ लगाते दाढ़ी के अंदर। मुग़ीरा इब्न शोबा रज़ी अल्लाहु अन्हु हुजूर की हिफाजत के लिए खड़े थे, हाथ को उठा के पीछे कर दिया कि नबी हैं, इनका जिस्म जान ज़ाहिरी तौर पर बातिनी तौर पर पाकीज़ा है, पूरी ज़िंदगी के अंदर कभी हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म मुबारक पर मक्खी नहीं बैठी पूरी ज़िंदगी में। जिस वक्त हुजूर की पैदाइश हुई तो निजासत और गंदगी का एक मक्खी की आँख के बराबर कोई चीज़ आपके जिस्म पर नहीं थी, साफ साफ साफ। तेरे हाथ नहीं लगेंगे हुजूर के जिस्म में, अभी ईमान वाले नहीं थे, हाथ हटा दिया। और वह बिन मसूद ने कहा कौन है? अल्लाह के नबी ने फरमाया मुग़ीरा इब्न शोबा तेरा भतीजे हैं।
उरवा बिन मसूद ने जब अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम से बात की, जब बात मुकम्मल हो गई, यहाँ से जाने लगे और यहाँ से मक्का वालों के पास पहुँचे, तो उनके सामने सारी बात रखी और अपना इजहार ख्याल किया। तारीख में आज भी उरवा बिन मसूद का वो इजहार ख्याल उन्हीं अल्फाज के अंदर मौजूद है जो उरवा बिन मसूद ने कहा था। कहा कि खुदा की कसम कुरैश, मेरी बात को ध्यान से सुनो, मैं कैसर के दरबार में गया हूँ, मैंने वहाँ के आदाब को देखा है। मैं किसरा के दरबार में गया हूँ, मैंने वहाँ के लोगों को और वहाँ के आदाबियों को देखा है, बादशाहों की कैसी अजमत करते हैं। मैंने शाह हफ्शा के दरबार को देखा है। लेकिन खुदा की कसम मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा जैसे उनकी अजमत करते हैं, जैसे उनसे मोहब्बत करते हैं, मैंने रूए ज़मीन पर किसी को ऐसा नहीं देखा। मैंने देखा कि अगर वो वज़ू बनाते हैं तो पानी ज़मीन पर गिरने नहीं देते, अपने हाथ में लेते, अपने जिस्मों पर मल लेते हैं, हर एक सबकत ले जाना चाहता है इस चीज़ के अंदर। मैंने देखा कि वो अपनी ज़बान से लुआबे दहन निकालते हैं तो लोग अपने हाथ के अंदर उस चीज़ को लेते हैं। मैंने देखा कि अगर वो लोगों की तरफ देखते हैं तो अदब से निगाहों को झुका लेते हैं, और जब वो निगाहों को झुकाते हैं तो मोहब्बत के तकाजे से उनको देखते हैं, उनके सामने अपनी आवाज़ को बुलंद नहीं करते हैं। मैंने बड़े बड़े दरबार देखे हैं, लेकिन जैसे मोहम्मद रसूलुल्लाह के सहाबा और उनके साथियों को देखा है, मैंने रूए ज़मीन पर किसी को ऐसा नहीं देखा। और यही बात थी हकीकत, जैसा अदब सहाबा करते थे कोई नहीं कर सकता था ऐसा। जब उरवा बिन मसूद ने अपनी बात मुकम्मल कर ली तो कुरैश मक्का ने एक दूसरे शख्स ने, कुरैश मक्का में से एक शख्स जो हफ्शा का, हफ्शी लोगों के सरदार थे, खुलैस बिन अलकमा इनका नाम था, उन्होंने कहा कि मैं बात करना चाहता हूँ उनसे जाकर। कहा कि जाओ तुम बात करो। जब ये बात करने के लिए आए, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ये कुर्बानियों के जानवर की तअज़ीम करते हैं, इसलिए इन जानवरों को उठा दो जो कुर्बानी के जानवर लाए थे सहाबा साथ में। उनको उठा दिया गया उन जानवरों को, तो वो देखकर वापस चले गए और कुरैश मक्का से कहा, खुदा की कसम, रब्बे काबा की कसम, उनका इरादा जंग का नहीं है, वो तो सिर्फ उम्रे के लिए है। मक्का के लोगों ने कहा, तुम्हें हमारे मामलात का पता नहीं है, तुम जंगल के रहने वाले हो, तुम इस मामले में दखल मत दो। सोहेल बिन अमर, उन्होंने कहा कि मैं जाकर बात करता हूँ। मक्का वालों ने इनको भेजा। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के पास जब ये आए तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अब हमारे मामले में नरमी आ गई, नेक फाली है। इनका नाम था सोहेल, सहल से मायने आसानी, नरमी। आपने फरमाया कि हमारे मामले में अब नरमी आ गई। हुजूर के पास आए और फरमाया कि जो माहिदा आप करना चाहते हैं वो तहरीरी शक्ल में करें, लिखावट के अंदर करें। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ठीक है, मैं इस बात पर राज़ी हूँ। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु को अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने बुलाया और हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु से फरमाया कि तहरीर लिखो, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसे ये लफ्ज़ बोले अल्लाह के नबी ने, तो अमर बिन सहल, सोहेल बिन अमर ने कहा कि ये रहमान और रहीम कौन है, मैं तो नहीं जानता इनको, ये रहमान और रहीम कौन है मैं नहीं जानता। तुम तो उस दस्तूर के ऊपर लिखो जिसके ऊपर अरब के अंदर लिखा जाता था, बिस्मी का अल्लाहुम्मा, इस पर लिखो। ये नहीं, ये लफ्ज़ नहीं, उठाओ ये लफ्ज़। अल्लाह के नबी ने फरमाया अली यही लिखो, बिस्मी का अल्लाहुम्मा, यही लिखा गया। अल्लाह के नबी ने फरमाया मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, यानी ये ख़त, ये तहरीर मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की तरफ से है। सोहेल बिन अमर ने कहा कि हम आपको रसूल ही तो नहीं मानते, सारा झगड़ा तो यही है, अगर आपको रसूल मान लेते तो फिर बात ही क्या थी, इसलिए ये लफ्ज़ नहीं लिखा जाएगा, मोहम्मद बिन अब्दुल्ला लिखा जाएगा। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया अली मोहम्मदुर रसूलुल्लाह का जो लफ्ज़ रसूलुल्लाह, इसको ख़त्म कर दो, मिटा दो। आप देखें हज़रत अली क्या फरमाते हैं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया वल्लाहि ला अमहू अबदा, अल्लाह की कसम हुज़ूर, मैं तो अपने हाथ से इस लफ्ज़ को नहीं मिटा सकता, मैं तो मानता हूँ, ये नहीं मानता होगा आपको रसूल, मैं तो मानता हूँ, मैं अपने हाथ से ये नहीं मिटा सकता। अल्लाह के नबी ने फरमा ली मुझे बताओ कहाँ लिखा है, आपने अपने हाथ से मिटाया और वहाँ आपने मोहम्मद बिन अब्दुल्ला लिखा।
और फिर मुआहदा लिखा गया, मुआहदे के अंदर शराइत। सबसे पहली शर्त यह है कि 10 साल तक फरीकैन के दरमियान में, मुसलमान और कुरैश के दरमियान में कोई जंग नहीं होगी, सबसे पहला मुआहदा। दूसरा मुआहदा ये लिखा गया, अगर मक्का से कोई शख्स अपने वारिसों की इजाज़त के बग़ैर मुसलमान होकर आएगा तो तुम उसको वापस लौट आओगे। तीसरा मुआहदा ये लिखा गया, अगर तुम में से कोई शख्स ईमान से फिरकर हमारे पास लौट आएगा तो हम नहीं लौटाएंगे तुम्हारे। मुआहदा लिखा जा रहा है, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुआहदा तय कर। चौथा मुआहदा ये लिखा गया, इस साल आप उमरा नहीं करोगे, लौटना है आपको वापस, आइंदा साल आप उमरा करने के लिए आओगे और सिर्फ 3 दिन ठहरोगे और 3 दिन के अंदर वापस चले जाओगे। ये चौथा मुआहदा लिखा गया। और पांचवा मुआहदा ये लिखा गया कि ये जो मुआहदा लिखा जा रहा है, अरब के जितने भी कबीले हैं वो खुले हैं इसके अंदर, जिसके साथ चाहे शरीक हो जाए, चाहे आपके साथ शरीक हो जाए, चाहे हमारे साथ शरीक हो जाए, ये खुला मुआहदा। बनु खुज़ा एक कबीला था, वो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के साथ शरीक हो गया मुसलमानों के साथ। कबीला बनु कल, कबीला बनु बकर, वो कुरैश के साथ शरीक हो गया। ये 5 मुआहदे लिखे गए, इसी से मुतालिक इंशाअल्लाह इन्हें फिर बात।